बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आप लोगों को कॉफ़र सिरप के बारे में बताऊंगा कि कॉफ़र सिरप क्या है और इसका यूजेस क्या है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है। कॉफ़र सिरप ये हेल्टन फार्मा का है और इसका कीमत है 330 रुपया और ये शुगर फ्री है। अब आते हैं यूजेस के बारे। ये कॉफ़र सिरप खुश खांसी के लिए भी ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं और दूसरा बलगमी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। तीसरा वो मरीज़ जो खांसी के वजह से सांस लेने में तकलीफ़ होते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। चौथा वो मरीज़ जो नज़ला, ज़ुकाम, एलर्जी, गले की खराश उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। ये है कॉफ़र सिरप की यूजेस। अब आते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉफ़र सिरप ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपको सर में चक्कर आ सकते हैं, आपको उल्टी हो सकती है, आपको बदहज़मी हो सकते हैं, आपको हिज़ा भी हो सकती है। यह है कॉफ़र सिरप की साइड इफ़ेक्ट। अगर हमारे वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। थैंक्स।